प्रेम से बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म मार सफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म मार सफल भ आजू। यह सुनि मन गुनी शपथ बड़ी बिहसी उठी मति मंद। भूषण सजति बिलोकि मृगु मनहु किराति निफंद। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सफल भ आजू। यह सुनकर और मन में राम जी की बड़ी सौगंध को विचार कर मंद बुद्धि कैकेयी हंसती हुई उठी और गहने पहनने लगी, मानो कोई भीलनी मृग को देखकर फंदा तैयार कर रही हो। पुनि कहराऊ सुहृद जिय जानी, प्रेम पुलक मृदु मंजुल बानी। भामिनी भयउ तोर मन भावा, घर घर नगर आनंद बधावा। अपने जी में कैकेयी को सुहृद जानकर राजा दशरथ जी प्रेम से पुलकित होकर कोमल और सुंदर वाणी से बोले। फिर बोले, हे भामिनी, तेरा मन चिता क्यों हो गया? मन चिता हो गया? नगर में घर घर आनंद के बधावे बज रहे हैं। राम ही देव काल जुब राजू, सजहि सुलोचनी मंगल साजू। दल के उठे हृदय कठोरू, जनु छुई गयो पाक बर तोरू। मैं कल ही राम को युवराज पद दे रहा हूँ, इसलिए हे सुनैनी तू मंगल साज सज। यह सुनते ही उसका कठोर हृदय दलक उठा, फटने लगा, मानो पका हुआ बाल तोड़ फोड़ा छू गया हो। ऐसी पीर बिहसित ही गोई, चोर नारी जिमी प्रकटी न रोई। लखन भूप कपट चतुराई, कोटि कुटिल मणि गुरु पढ़ाई। ऐसी भारी पीड़ा को भी उसने हंसकर छिपा लिया, जैसे चोर की स्त्री प्रकट होकर नहीं रोती, जिसमें उसका भेद न खुल जाए। राजा उसकी कपट चतुराई को नहीं लख रहे हैं, क्योंकि वह करोड़ों कुटिलों की शिरोमणि गुरु मंथरा की पढ़ाई हुई है। यद्यपि नीति निपुण नर नाहू, नारी चरित जलधि अवगाहू। कपट स्नेहु बढ़ाई बहोरी, बोली बिहसी नयन मुँह मोरी। यद्यपि राजा नीति में निपुण है, परंतु त्रिया चैत्र अथाह समुद्र है। फिर वह कपट युक्त प्रेम बढ़ाकर, ऊपर से प्रेम दिखाकर, नेत्र और मुंह मोड़कर हंसती हुई बोली। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सफल भ आजू। मांगु मांगु पय कहूँ पिय, कबहु न देहु न लेहूँ। दे न कहूँ वरदान दुई, तेऊँ पावत संदेहूँ। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सफल भ आजू। हे प्रियतम, आप मांग मांग तो कहा करते हैं, पर देते लेते कुछ भी नहीं। आपने 2 वरदान देने को कहा था, उसके भी मिलने में संदेह है। जाने उरम रमू राऊ हसी कहीं, तुम्हि को हाप परम प्रिय अहि। थाती राखी न मांगी हूँ काहूँ, बिसरी गयऊँ मोही भोर सुहाऊँ। राजा ने हंसकर कहा कि अब मैं तुम्हारा मर्म मतलब समझा। मान करना तुम्हें परम प्रिय है। तुमने उन वरों को थाती धरोहर रखकर फिर कभी मांगा ही नहीं, और मेरा भूलने का स्वभाव होने से मुझे भी वह प्रसंग याद नहीं रहा। झूठे हूँ हम ही तो सुजन देहूँ, दुई के चारि मांगे मकूले हूँ। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाऊँ बरु बचन न जाई। मुझे झूठ मूठ दोष मत दो, चाहे 2 के बदले 4 मांग लो। रघुकुल की सदा से यही रीति चली आई है कि प्राण भले ही चले जाए, पर वचन नहीं जाता। नहीं सत्य सम पातक पुंजा, गिरि सम होहि कि कोटिक गुंजा। सत्य मूल सब सुकृत सुहाए, वेद पुराण वेदित मनु गाए। असत्य के समान पापों का समूह भी नहीं है, क्योंकि करोड़ों घूघचियाँ मिलकर भी कहीं पहाड़ के समान हो सकती हैं। सत्य ही समस्त उत्तम सुकृतों पुण्यों की जड़ है। यह बात वेद पुराणों में प्रसिद्ध है, और मुनिजनों ने भी यही कहा है। तही पर राम शपथ करि आई, सुकृत स्नेह अवधि रघुराई। बात बिरणाई कुमति हसी बोली, कुमत को बीहग कुलह जन खोली। उस पर मेरे द्वारा श्री राम जी की शपथ
करने में आ गई, मुँह से निकल पड़ी। श्री रघुनाथ जी मेरे सुकृत पुण्य और स्नेह की सीमा है। इस प्रकार बात पक्की करा करके दुर्बुद्धि कैकेयी हंसकर बोली, मानो उसने कुमत बुरे विचार रूपी दुष्ट पक्षीबाज को छोड़ने के लिए उस की कुल्हाड़ी आंखों पर की पट्टी खोल दी। प्रभु कृपा सबका आजू जन्मांश फल आजू, प्रभु कृपा सबका जन्मांश फल आजू। भूप मनोरथ भगवनु सुख सुविहंग समाजु, भीलिनी जिमिछाण सहती बचन भयंकर बाजू। प्रभु कृपा जन्मांश फल आजू, प्रभु कृपा सबका जन्मांश फल आजू। राजा का मनोरथ सुंदर वन है, सुख सुंदर पक्षियों का समुदाय है। उस पर भीलिनी की तरह कैकेयी अपनी वचन रूपी भयंकर बाज छोड़ना चाहती है। सुनो प्राण प्रिय भावत जी का, देव एक बार भरत ही टीका। मांगहु दूसर बर कर जोरी, उर्वहु नाथ मनोरथ मोरी। वह बोली कि हे प्राण प्यारे, सुनिए, मेरे मन को भाने वाला एक वर तो दीजिए। भरत को राज तिलक, और हे नाथ दूसरा वर भी मैं हाथ जोड़कर मांगती हूँ, मेरा मनोरथ पूरा कीजिए। तापस बेस विषय उदासी, 14 वर्ष राम बनवासी। सुन मृदु वचन भूप ही शोकू, शशिकर छुवत बिलक विकल जिमि कोकू। तपस्वियों के वेश में विशेष उदासीन भाव से, राज्य और कुटुंब आदि की ओर से भली भांति उदासीन होकर विरक्त मुनियों की भांति राम 14 वर्ष तक वन में निवास करें। कैकेयी के कोमल विनय युक्त वचन सुनकर राजा के हृदय में ऐसा शोक हुआ जैसे चंद्रमा की किरणों के स्पर्श से चकवा विकल हो जाता है। गयऊ सहमी नहीं कछु कहीं आवा, जनु सचान बन झपट्यू लावा। विवरण भयऊ निपट नर पालू, दामिनी हनयू मनहु तरु तालू। राजा सहम गए, उनसे कुछ कहते न बना, मानो बाज वन में बटेर पर झपटा हो। राजा का रंग बिल्कुल उड़ गया, मानो ताड़ के पेड़ को बिजली ने मारा हो। जैसे ताड़ के पेड़ पर बिजली गिरने से वह झुलसकर बदरंगा हो जाता है, वही हाल राजा का हुआ। माथे हाथ मुदी दो लोचन, तनु हरि सोच लाग जन सोचन। मोर मनोरथ सुर तरु फूला, फरत कर निज में हतेउ समूला। माथे पर हाथ रखकर दोनों नेत्र बंद करके राजा ऐसे सोच करने लगे मानो साक्षात सोच ही शरीर धारण कर सोच कर रहा हो। वे सोचते कि हाय, मेरा मनोरथ रूपी कल्पवृक्ष फल चुका था, परंतु फलते समय कैकेयी ने हंसनी की तरह उसे जड़ समेत उखाड़ कर नष्ट कर डाला। अवध उजारि किन्हि कैकेयी, दिन हंसी अचल विपत्ति कई नेई। कैकेयी ने अयोध्या को उजाड़ कर दिया और विपत्ति की अचल सुदृढ़ नींव डाल दी। प्रभु कृपा यम सबका जो जन्म हमार से फल आजू, प्रभु कृपा यम सबका जो जन्म हमार से फल आजू। कवने अवसर को का भयऊँ गयऊँ नारी विश्वास, जोग सिद्धि फल समय जिमी जाति ही अविद्यानाश। प्रभु कृपा यम सबका जन्म से फल आजू, प्रभु कृपा यम सबका जन्म से फल आजू। किस अवसर पर क्या हो गया? स्त्री का विश्वास करके मैं वैसे ही मारा गया जैसे योग की सिद्धि रूपी फल मिलने के साथ योग की अविद्या नष्ट कर देती है। ए विधि राव मन ही मन झाखा, देखी कुभाति कुमति मन माखा। भरत की राउर पूत न होही, आने मोल बेसाही की मोही। इस प्रकार राजा मन ही मन झीक रहे हैं। राजा का ऐसा बुरा हाल देखकर दुर्बुद्धि कैकेयी मन में बुरी तरह से क्रोधित हुई और बोली, क्या भरत आपके पुत्र नहीं हैं? क्या मुझे आप दाम देकर खरीद लाए हैं? क्या मैं आपकी विवाहिता पत्नी नहीं हूँ? सो सुनी सरु अस लाग तुम्हारे, काहे न बोले वचन संभारे। देव उतरू अनु करहूँ कि नाही, सत्य शब्द तुम रघुकुल माही। जो मेरा वचन सुनते ही आपको बाण सा लगा, तो आप सोच समझकर बातें क्यों नहीं करते? उत्तर दीजिए, हाँ कीजिए, नहीं तो नाही कर दीजिए। आप रघुवंश में सत्य प्रतिज्ञा वाले प्रसिद्ध हैं। देन कहूँ जब जनि बरु देहूँ, तजहूँ सत्य जगह अपजसु लेहूँ। सत्य सराही कहूँ बरु देना, जाने ले मांगी चबेना। आपने ही वर देने को कहा था, अब भले ही न दीजिए, सत्य को छोड़ दीजिए और जगत में अपयश लीजिए। सत्य की बड़ी सराहना करके वर देने को कहा था, समझा था कि वह चबेना ही मांग लेगी।
शिवी अधीचि बलि जो कछु भाषा तनु धनु तजेऊ पचन पनु राखा। अति कटु वचन कहत वैद कैकेयी मानहु लोन पजरे पर देई। राजा शिवी दधीचि और बलि ने जो कुछ कहा, शरीर और धन त्याग कर भी उन्होंने अपने वचन की प्रतिज्ञा को निभाया। कैकेयी बहुत ही कड़वे वचन कह रही है, मानो जले पर नमक छिड़क रही हो। प्रभु की कृपा भय सब काजू जन्मार सफल भय आजू। प्रभु की कृपा भय सब काजू जन्मार सफल भय आजू। धर मधुरंधर धीर धरी नयन उघारे राय। सिरुधुनि लिन्न उषास असी मारे सी मोहि उठाय। प्रभु की कृपा भय सब काजू जन्मार सफल भय आजू। प्रभु की कृपा भय सब काजू जन्मार सफल भय आजू। धर्म की धुरी को धारण करने वाले राजा दशरथ ने धीरज धरकर नेत्र खोले और सिर धुर कर तथा लंबी सांस लेकर इस प्रकार कहा कि इसने मुझे बड़े कुठौर मारा, ऐसी कठिन परिस्थिति में उत्पन्न कर दी जिससे बच निकल पाना कठिन हो गया। आगे दिखे जर तरिस भारी मनहु रोष तरवारी उघारी। मुठी बुद्धि धारण चुराई धति कुबरी शान बनाई। प्रचंड क्रोध से जलती हुई कैकेयी सामने इस प्रकार दिखाई पड़ी, मानो क्रोध रूपी तलवार नंगी म्यान से बाहर खड़ी हो। कुबुद्धि उस तलवार की मूठ है, निष्ठुरता धार है और कुबरी मंथरा रूपी शान पर धरकर तेज की हुई है। लखी महीप कराल कठोरा सत्य की जीवन ले ही मोरा। बोले राऊ कठिन कर छाती बानी सविनय ताश सुहाती। राजा ने देखा कि यह तलवार बड़ी ही भयानक और कठोर है और सोचा, क्या सत्य ही यह मेरा जीवन लेगी। राजा अपनी छाती कड़ी करके बहुत ही नम्रता के साथ उस कैकेयी को प्रिय लगने वाली वाणी बोले। प्रिया बचन कस कह सीख भाती भीर प्रतीति प्रीति करिहाती। मोरे भरत राम दुई आखी सत्य कहूँ करि शंकर राखी। हे प्रिय, हे वीरु, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके ऐसी बुरी तरह के वचन कैसे कह रही हो। मेरे तो भरत और रामचंद्र दो आँखें अर्थात एक से हैं, यह मैं शंकर जी की साक्षी देकर सत्य कहता हूँ। अवश्य दूत मैं पठइब प्राता अहि वेग सुनत दो भ्राता। सुदिन सोधि सबु साजु सजाई देव भरत कहूँ राजु बजाई। अब मैं अवश्य सवेरे ही दूत भेजूंगा। दोनों भाई भरत शत्रुघ्न सुनते ही तुरंत आ जाएंगे। अच्छा दिन सुमुहूर्त शोध कर सब तैयारी करके डंका बजवाकर मैं भरत को राज्य दे दूंगा। प्रभु की कृपा भयं सब काजु जन्मा सफल भय आजू। प्रभु की कृपा भयं सब काजु जन्मा सफल भय आजू। प्रेम सुलिय सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। नमः पार्वती पतये हर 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 महादेव।